अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमने किया था मस्जिद में काम। मैंने कहा चलो दोस्तों को दिखाते हैं हमने क्या आज माशाल्लाह फ़िट किया है। ये देखिए, ये फ्लूस लगाया था हमने। फ्लूस के बाद ये लाइटें होंगी, फ़ैन होगी। उसके बाद हमने किया विंडो एसी फ़िट। विंडो एसी की तरफ भी आपको लेके चलते हैं। पहले क्लॉक देख लें, जो क्लॉक फिटिंग की है हमने। ये देखिए, ये था आज का हमारा काम, विंडो एसी और फ्लूस का काम। ठीक है, फ्लूस को आपको एक बार दोबारा विजिट करवाते हैं। देखिए कितना प्यारा लग रहा है माशाल्लाह। और कमेंट में बताएं कैसा लगा आपको हमारी फ़िटिंग।